सो फ्रेंड्स रेडी हो जाइए, आज होने वाला है FND T300X वर्सेस FND T200X के बीच में बैटल ग्राउंड। दोस्तों आप लोगों की बहुत ज्यादा डिमांड आ रही थी कि यार इन दोनों के बीच में बैटल ग्राउंड लेकर आइए। सो फाइनली आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगी तो यार लाइक कर दीजिएगा एंड अगर आप हमें फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर दोस्तों आपको इन दोनों मॉडल्स के साउंड को और डिटेल में जानना है तो जरूर से आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक दे दूंगा। एंड अगर आपको इन दोनों मॉडल्स में से कोई सा भी मॉडल परचेज करना होगा तो डेफिनेटली आप पीसी मीडिया से परचेज कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में पीसी मीडिया का कॉन्टैक्ट नंबर दे दूंगा। सो दोस्तों वक्त ज्यादा ना गवाते हैं, अपने बैटल ग्राउंड को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बिगिन। तो देख लीजिए दोस्तों, हमने सेम फोन से दोनों सिस्टम को कनेक्ट करा हुआ है। दोस्तों ये चीज मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि रिजल्ट बिल्कुल फेयर रहे एंड प्लीज आप अपने हेडफोन्स का यूज करिएगा, तभी आपको साउंड क्वालिटी का पता लग पाएगा। राउंड 1। God, what did I know? What did I know? For fools, God, I fell for fools. God, what did I know? What did I know? छोटू मेरा यार था, बैट बॉल खेलते वही मेरा प्यार था। घर की गरीबी की वजह से सब छोड़ा, आज भी है याद चाचा ने चप्पला मेरा मर में। एक छोटू मेरा यार था, बैट बॉल खेलते वही मेरा प्यार था। घर की गरीबी की वजह से सब छोड़ा, आज भी है याद चाचा ने चप्पला मेरा तोड़ा। राउंड 2। Round 3. Round 4. सपनों को छोड़ करने लगा मैं पढ़ाई, था तरस देख माँ की तन्हाई। बहन बैठी घर पे किसकी सुननी थी, छोड़ जिम्मेदारियां उठाई। सपनों को छोड़ करने लगा मैं पढ़ाई, था तरस देख माँ की तन्हाई। बहन बैठी घर पे किसकी सुननी थी शहनाई। तो दोस्तों कैसा लगा आपको बैटल ग्राउंड, बताएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। आई थिंक अब आपको पता लग गया होगा यार कि दोनों मॉडल्स में हमें किस तरीके की साउंड क्वालिटी मिल जाती है। बट फिर भी अगर आपका कोई डाउट रहेगा तो जरूर से आप मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं उसका आंसर आपको कर दूंगा। अब दोस्तों मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपको बताता हूँ। जैसा कि दोस्तों यार सबसे पहली चीज़, इन दोनों के जो पावर आउटपुट्स हैं वो हमें बिल्कुल सेम मिल जाते हैं।
70 वॉट्स RMS के। एंड दोस्तों दोनों मॉडल्स के हम सैटेलाइट स्पीकर्स को एज अ साउंड बार बनाकर यूज कर सकते हैं एंड हम वॉल माउंट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी हमें कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। अब दोस्तों बात करें हम साउंड क्वालिटी की, तो दोस्तों यार साउंड क्वालिटी भी लगभग सेम है। बेस एंड लाउडनेस तो आपको बिल्कुल बराबर की मिलेगी दोनों मॉडल्स में। बट दोस्तों क्लियरिटी में मैं यहाँ पे कहना चाहूंगा वोकल्स एंड इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी में यहाँ पे हमारा FND-T 300X थोड़ा ज्यादा बेटर ऑप्शन है। अब दोस्तों अगर हम प्राइस की बात करें तो यार प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस है दोनों मॉडल्स में। हमारा FND-T 200X 6,299 रुपीज़ का मिलता है, मतलब आप ये मान लीजिए 6,500 तक की रेंज में हमें FND-T 200X मिल जाएगा। अगर हम बात करें दोस्तों FND-T 300X की, तो दोस्तों इसका प्राइस 7,707 रुपीज़ है, मतलब कि आप ये मान लीजिए 7,500 से लेके 7,900 तक की रेंज में ये मिल जाता है। बट दोस्तों अगर आप ये सोचे कि यार अगर आप T300X को परचेस करेंगे तो आपको ज़्यादा बेस अच्छा मिलेगा या ज़्यादा लाउडनेस मिलेगी, तो ऐसा नहीं है। मतलब यहाँ पे अगर आपका मतलब ये डाउट है कि यार बेस क्वालिटी ज़्यादा बेटर होगी या लाउडनेस ज़्यादा बेटर होगी, तो मेरे हिसाब से आपको ऐसा डाउट नहीं करना चाहिए। आपको T200X को भी परचेस कर लेना चाहिए, क्योंकि उस पर भी हमें सेम बराबर का ही आउटपुट मिल जाता है, बेस क्वालिटी में भी एंड लाउडनेस में भी। तो दोस्तों यही था मतलब मेरा लाइव एक्सपीरियंस एंड मैंने आपके बहुत सारे डाउट्स भी क्लियर कर दूंगे। बट अगर आपका फिर भी कोई डाउट रहेगा तो आप मेरे से पूछ लीजिएगा। सो आशा करता हूँ यार आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर दोस्तों आपको इन दोनों मॉडल्स के साउंड को और डिटेल में जानना है तो जरूर से हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की ID का लिंक दे दूंगा। सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।